फिरोज, तुम्हारे बाप और भाइयों से मैं तंग आ चुकी हूँ। बाप और भाइयों तो ऐसे बोले जैसे मेरे को 20-25 भाई रह गए यार। एक इकलौता शहरी तो रह गया। ना जाने बहरोज किस हाल में होगा कनाडा में। बहुत अच्छे हाल में होगा। जो जो शख्स इस चिड़ियाघर से गए ना, वो सब बहुत खुशी से जिंदगी गुजार रहे हैं। क्या मतलब अब आपको ये घर चिड़ियाघर लग रहा है? अरे बेगम, अगर आपको ये घर चिड़िया लग रहा है उस हिसाब से तो आपको पापा डायनासोर लग रहे होंगे। डायनासोर भी बहुत अच्छा होता होगा। तुम्हारा बाप तो ऐसा है कि मेरे मुंह में अल्फाज ही नहीं आ रहे बयान करने के लिए। फिरोज मुझे बचा ले यार। ये कोई तमीज है तरीका है? ऐसे गुजर चले आ रहे हो दूसरे के कमरे में।